السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. काबिल एहतराम बुज़ुर्गों, नौजवान भाइयों, प्यारे बच्चों और जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है उम्मत की पर्दा नशी मेरी माँ और बहनों, तमाम किस्म की तारीफ़, तौसीफ़, किबरियाई, बड़ाई, शुक्र व एहसान उस अल्लाह के लिए है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जो तमाम जहानों का रब है, मालिक यौमिद्दीन जो इंतहाई रहम और इंतहाई मेहरबान, रहम करने वाला है और जो बदले के दिन का मालिक है। बादहू बेशुमार और अनगिनत दरूद व सलाम हो अल्लाह रब्बुल आलमीन के भेजे हुए तमाम अंबिया और रसूल पर, खुसूसन रहमत कायनात जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप हज़रात की खिदमत में सूरह अल बकरा की आयत नंबर 155 से लेकर 157 कुल 3 आयत तिलावत की गई है और इस आयत के हवाले से इंशाल्लाह हम जिस उनवान के तहत और जिस मौजू से मुतालिक कुछ बातें रखेंगे वो उनवान, वो मौजू ये है कि इंसानों के ऊपर मुसीबतें, परेशानियाँ, तकलीफ़ें, रुकावटें क्यों आती हैं। कबल इसके कि मैं अपने मौजू पर आऊँ और कुछ बातें आप हज़रात की खिदमत में रखूँ, एक बात मुनासिब समझता हूँ कि मैं उसकी तरफ आप लोगों की रहनुमाई कर दूँ। हम जिस मजलिस में शरीक हुए हैं, जिस मजलिस में हम हाज़िर हुए हैं, अभी हम हाज़िर हुए हैं, इस मजलिस के ख़त्म होने के बाद, मुकम्मल हो जाने के बाद हर शख्स, हर फर्द, हर नौजवान जो इस मजलिस में शरीक है वो उठने के बाद 3 बातों का ख्याल रखेगा। अभी जब मैं बताऊंगा तो पूरी मजलिस में इस बात का ख्याल रखेगा और जब उठकर यहाँ से जाएगा तो उन 3 बातों पर ख्याल रखेगा। क्या है? सबसे पहले इस मजलिस में हाज़िर होने से पहले और हाज़िर होने के बाद हम कैसे थे, कैसे हो जाएंगे, ये नंबर 1। जज्बे अमल, नंबर 2 मिकदार अमल, और नंबर 3 मेयारे अमल। ये 3 पॉइंट पर ध्यान देना। मजलिस में हाज़िर हुआ, महफिल में हाज़िर हुआ, दीनी मजलिस में शरीक हुआ, अब शरीक हो जाने के बाद अगर अमल का जज्बा नहीं था तो क्या जज्बे अमल पैदा हुआ? अगर हाँ कामयाब, नहीं तो सोचना पड़ेगा। नंबर 2
مقدار عمل، عمل کرتے تھے لیکن کیا اس عمل میں اضافہ ہوگا، بڑھے گا کہ نہیں بڑھے گا، اضافہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، اس میں بڑھوتری ہوگی کہ نہیں ہوگی، اس دوسرے نقطے پر دھیان دیں، اس کو کہتے ہیں مقدار عمل۔ اور تیسری چیز معیار عمل، جذبہ عمل بھی پیدا ہوا، مقدار عمل میں اضافہ بھی ہوا، لیکن کیا عمل میں معیار پیدا ہوا یا ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ معیار عمل سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ عمل میں کوالٹی پیدا ہو رہی کہ نہیں، کوانٹیٹی تو آ گئی، کوالٹی آئے گی کہ نہیں آئے گی، یعنی اخلاص ہوگا کہ نہیں ہوگا، اور متابعت سنت یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائی ہوئی سنتوں کے مطابق عمل ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ یہ دونوں چیز جس عمل میں آ جاتی وہ ہو جاتا ہے معیار عمل، کوالٹی پیدا ہو جاتی ہے اس کے اندر۔ اللہ رب العالمین کوانٹیٹی سے زیادہ کوالٹی دیکھتے ہیں۔ تو یہ تین نقطوں پر یا تین پوائنٹس پر انشاءاللہ دھیان دیں گے۔ نمبر ایک جذبہ عمل، نمبر دو مقدار عمل، نمبر تین معیار عمل۔ میں اسی سب کو بلواتا رہتا ہوں، اس لیے دم غور سے سنیے گا، میں بیچ میں کبھی بھی کچھ سے کچھ بھی پوچھ لوں گا۔ تو آئیے اب موضوع کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارا موضوع تھا کہ انسانی زندگی پر مشکلات، پریشانیاں، تکلیفیں کیوں آتی ہیں، اور زندگی میں مشکلات زندگی کا حصہ ہے نا۔ ہر شخص ابھی کسی سے ہم پوچھ لیں، خیر خیریت دریافت کر لیں، تو کچھ نہ کچھ پرابلم ہوگا، کچھ نہ کچھ پریشانی ہوگی، کسی نہ کسی چیز کو لے کر وہ پریشان ہو رہا ہوگا۔ سب کی پریشانیاں الگ ہیں، سب کی مشکلات الگ ہیں، سب کا دکھ الگ ہے، سب کی تکلیفیں الگ ہیں، الگ الگ پرابلم میں سب لوگ پھنسے ہوئے ہیں۔ دیکھیے پریشانیاں، مشکلات، شریعت کے اندر اس کی بہت ساری چیزیں اس کے آگے پیچھے لگی ہیں۔ پریشانیوں کی کچھ مقاصد ہوتے ہیں، پریشانیوں کے کچھ مقاصد ہوتے ہیں، کچھ حکمتیں ہوتی ہیں، کچھ اسباب ہوتے ہیں، کچھ فوائد ہوتے ہیں، کچھ نقصانات ہوتے ہیں، یہ بہت ساری چیز ہوتی ہے۔ ایک ہی پریشانی کے ساتھ یہ بہت ساری چیزیں لگتی ہیں۔ میں یہاں پر یہ ساری چیزوں کا ذکر ہی نہیں کر رہا، میں اس بات کی وضاحت یہاں کروں گا کہ پریشانیاں رکھی کیوں گئی ہیں، کیا مطلب ہے اس کا، اس کی حکمتیں الگ ہو سکتی ہیں، فائدے الگ ہو سکتے ہیں، نقصان الگ ہو سکتا ہے، اسباب الگ ہو سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں اللہ نے، اس کائنات کے بنانے والے نے، اس کائنات کی تخلیق کرنے والے نے یعنی اللہ رب العالمین نے کیوں رکھا ہے، اس کی کیا مقاصد ہیں، اس کے کیا مقاصد، یہ ہم غور کریں گے۔ بس بھائی مصیبت ہمارے پاس آ رہی ہے تو ہم وہ بات جان کے رکھی کیوں آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اس حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 155 سے لے کر 157، تین آیت، 155، 156 اور 157، تین آیتیں کریں گے، ٹھیک ہے، اس کو ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، شروع کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، اور ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، آواز آ رہی ہے، اور ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، بس اتنے پر ہوں، یہ تو نہیں کہا گیا اور ہم تمہیں آزمائیں گے اور ہم تمہارا امتحان لیں گے، یہ نہیں کہا ہے، کیا کہا ہے، اور ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے، ضرور امتحان لیں گے، ضرور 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 مطلب یہ ہوگا، یہ ہوگا۔ اور یہیں سے مقصد بھی نکل کے آیا مصیبتیں اور پریشانیوں، مصیبتوں اور پریشانیوں کا مقصد بھی نکل کر سامنے آیا کہ آزمائش کسی بھی طریقے سے ہو سکتی ہے، مشکلات سے بھی ہو سکتی ہے، خوشحالی سے بھی ہو سکتی ہے، خوشگوار زندگی سے بھی آزمائش ہوتی ہے، ناخوشگوار زندگی سے بھی آزمائش ہوتی ہے، نعمت دے کر بھی آزمایا جاتا ہے، نعمت لے کر بھی آزمایا جاتا ہے، ہر چڑھان کے بعد ڈلال ہوتی ہے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے،
پہلا مقصد یہ نکل کر آیا کہ اللہ رب العالمین آزمانے کے لیے مصیبت. زندگی ایک ہی حالات پہ چل رہی ہے, ایک ہی حالت پہ چل رہی ہے, ایک ہی حالات چل رہی ہے, خوشحالی خوشحالی. انسان کی فرق ہو سکتی ہے, سمجھ میں آ سکتا ہے, انسان نہیں سمجھ میں آئے گا یہ کیسا انسان ہے, شکر گزار ہے یا نہیں, اللہ کو ماننے والا ہے یا نہیں. یہ ساری چیزیں نہیں سمجھ میں آئے گی. سمجھ میں کب آئے گی؟ جب وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, جب آزمائش نہیں ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ نے آگے آیت کے حصے میں یہ بتایا ہے کہ آزمائش کیسی کیسی ہوتی ہے, کیسے کیسے ہم آزماتے ہیں. تو کچھ شکلوں کا یہاں پر تذکرہ کیا گیا, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے تھوڑا سا خوف دے کر, تھوڑی سی بھوک دے کر. بِشَيْءٍ اَيْ بِقَلِيلٍ, تھوڑا سا, تھوڑا سا خوف, تھوڑا سا بھوک, تھوڑی سی بھوک, ان دونوں کے ذریعے ہم تمہاری آزمائش کریں گے. تو ایک شکل نکل کر آئی خوف, اور ایک صورت نکل کر آئی بھوک. بھوکا انسان بھی آزمائش میں, اور خوف زدہ انسان بھی آزمائش میں. خوف میں ہے تو آزمائش ہے, اور بھوک میں ہے تو آزمائش ہے. کیسا خوف؟ دو طرح کا خوف. ایک خوف عام ہوتا ہے, بڑے آئین سے عام, اور ایک خوف ہوتا ہے خاص. خاص خوف انسان خود اپنی وجود سے اور اپنی ذات سے آزمائش میں آ جائے, اپنی ذات کا ہی خوف اسے لگا ہوا ہے, وہ الگ الگ شکل کا ہو سکتا ہے. اور ایک خوف عام ہوتا ہے جو سب کے ساتھ طاری ہو جاتا ہے, وہ ہے دشمن کا خوف. کسی دشمن کے نرغے میں آ گیا ہے, کسی دشمن کی سازش کا شکار ہو گیا ہے, کسی دشمن کے حملے کا جو ہے اندیشہ اسے لگا ہوا ہے, پوری ایک مجموعی اعتبار سے ہوتا ہے. یہ بھی, یہ جو خوف کی کیفیت ہوتی ہے, یہ بھی آزمائش ہے. تو یہ ایک شکل ہوگی. دوسری شکل بتایا والجوع, اور بھوک سے ہم آزمائیں گے, تھوڑی بھوک سے آزمائیں گے. بھوکا انسان آزمائش میں ہے. بھوک کے کئی اسباب ہوتے ہیں نا انسان, پہلے بھوک سمجھ لیجیے. جب قرآن میں جس کو الجوع کہا گیا ہے اس کو سمجھ لیجیے, جوع کس کو کہتے ہیں. اہل علم نے, علماء نے الجوع جس کو ہم بھوک کہہ رہے ہیں, اس کی ڈیفینیشن, اس کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہا ہے, بھوک کہتے ہیں انسان کے پیٹ کا, معدے کا خالی ہو جانا کھانے پینے سے, خوراک سے, غذا سے, اور پھر ساتھ ہی ساتھ بھوک, کھانے کی چاہت ہونا, طلب ہونا. یہ دونوں جب تعریف پوری ہوگی تب یہ جوع آ جائے گا, کہ انسان کے معدے کا, پیٹ کا خالی ہو جانا, اور پھر شدت کے ساتھ کھانے کی طلب لگنا, اس کو کہا جاتا ہے, کہا جاتا ہے جوع. اس کی بہت ساری شکل ہوتی ہے, اسباب ہوتے ہیں, سبب ہوتا ہے بھوک کا. ایک سبب یہ کہ انسان کے پاس کھانا نہیں ہے, قلت الطعام, کھانا نہیں ہے, بھوکا ہے انسان. ایک سبب ہوتا ہے مال نہیں ہے کہ اس سے انتظام کر کے کھانا کھا لے, غذا فراہم کر لے, اپنے آپ خوراک کا انتظام کر لے, ہوتا ہے نا غریبی غربت. ایک تیسرا سبب ہوتا ہے, مال بھی ہے کھانا بھی, مال بھی ہے اور کھانا بھی ہے, پھر کیوں بھوکا ہے؟ کیوں بھوکا ہے کوئی بتا سکتا ہے؟ پھر کیوں بھوکا ہے؟ کھا نہیں سکتا. کیا ہے؟ کھا نہیں سکتا. کھانا سامنے رکھا ہوا ہے, بہت مالدار ہے, ہاں ذرا سا اشارہ کرے گا کھانے کا جو ہے اس کے لیے بندوبست ہو جائے گا, انتظام ہو جائے گا, لیکن کھا نہیں سکتا. اس کی بہت ساری وجہ ہو سکتی ہے. کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ بیمار ہے, ایسی ایسی بیماری آ گئی ہیں, کھا نہیں سکتا انسان, کھانا نہیں کھا پاتا ہے. یہ بھی کیا ہے؟ انسان آزمائش میں, آزمائش میں. اور ایک شکل اور بتا دیتا ہوں آپ کو, ممبئی والے اچھی طرح جانتے ہیں. 26 جولائی کو یہ سیلاب جو ہوا تھا بارش کا, 26 جولائی, ہاں تو کیا ہوا تھا؟ بڑے بڑا انسان پھنسا ہوا تھا, بینک بیلنس رکھنے والا انسان پھنسا ہوا تھا, پانی کے درمیان پھنسا ہوا ہے. اتنا بینک بیلنس کام آیا, کھانا اس کو نصیب نہیں تھا. کون کون لا لا کر کھانے سے کھلا رہا تھا. یہ جوع کہا گیا. یہ دونوں الفاظ کے اندر اللہ نے پوری آیات کو
पूरी हयात इंसानी को लाकर जमा कर दिया है, गोया समंदर को एक कूजे में एक कटोरे में लाकर क्या कर दिया है, जमा कर दिया है। وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, इंसानों सुनो, हम तुम्हें जरूर आजमाएंगे, हम तुम्हारी जरूर आजमाइश करेंगे। ये ना समझना कायनात में आए आकर यूं ही चले जाओगे, सही गलत और खरे और खोटे की फर्क नहीं होगी, होगा वो किसके जरिए, بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, भूख और खौफ के जरिए। आगे चलिए, अल्लाह ताला फरमाते हैं और कैसे आजमाएंगे, गौर कीजिए, तवज्जो इधर रखिए, फरमाया وَنَقْسِمْ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, وَنَقْسِمْ और कमी करके, खौफ भूख और कमी करके, नक्स जिससे हम उर्दू वाले क्या बोलते हैं, नुकसान हो गया, क्या हो गया, नुकसान, उसी से नक्स लफ्ज से बना हुआ है लफ्ज, नुकसान नक्स, और हम कमी करके आजमाएंगे, किसमें कमी करेंगे, मिनल अमवाल माल में कमी करेंगे, वल अनफुस जानों में कमी करेंगे, व थमरात फलों में कमी करेंगे। कमी हुई आजमाइश, कमी हुई तो आजमाइश, व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुस व थमरात, माल की कमी तो सब जानते हैं, लॉस हो गया, क्या हो गया, कारोबार शुरू किया तो लॉस हो गया, उतना प्रॉफिट जो आना था वो आया नहीं, और जो लगाए थे वो भी डूब गए, मुद्दल भी नहीं आया, हमको तो नहीं मालूम, तो कारोबार नहीं करते, लेकिन जो सुनते हैं वो बता रहे, वो नक्शे मिल रहा है, आजमाइश, ये क्या है, आजमाइश है। अब बंदा जाता किधर है, ट्रैक पे चल रहा है कि ट्रैक से हट गया, जो माल मौजूद था, नेमतें मौजूद थी, शुक्रगुजारी थी कि नहीं थी, ये, और चला गया तो सब्र है कि नहीं, चला गया तो सब्र है कि नहीं है, और उसके बाद वल अनफुस जानों की कमी करके, जानों की कमी करके क्या, जानों की कमी करने का मतलब यह है कि किसी अजीज का इंतकाल, प्यारे का इंतकाल, महबूब तरीन चीज का इंतकाल हो जाए, छीन ली जाए, इसमें सब आते हैं, आदमी का कोई शख्स है, कोई इंसान है, उसकी कोई करीब तरीन और महबूब तरीन चीज़ ले ली जाती है, उसके वालिदैन हो सकते हैं, उसकी औलाद हो सकती है, भाई बहन हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, पार्टनर हो सकते हैं, कोई बहुत प्यारा दोस्त हो सकता है जो उसकी दुनिया से चला गया है। ये जो इंतकाल किसी का होता है, ये बहुत सारे लोग भी आजमाते हैं। अब क्या करता है, उसके बाद फरमाया वह समरात और फलों में कमी करके, फल किसको कहा जाता है, समरात, समरात को कहा जाता है, उसकी डेफिनेशन उलमा ने ये बयान की है, समरात कहते हैं ज़मीन से जो कुछ उगता है, खेती वगैरह और दरख्तों से जो कुछ फल वगैरह जितनी चीज़ें हो सकती, इसकी भी कमी हो जाती है। कमी कैसे होती है, कैसे कमी हो जाती है, कोई बताएगा कैसे कमी होती है, हाँ कहत साली, माशाल्लाह, क्या है, कहत साली आ जाती है, उसमें कमी है, बारिश नहीं होती, ज़मीन तो है, बारिश ही नहीं हो रही है, कुछ उग नहीं रहा, और खेती लगी हुई है, सब कुछ है, बारिश ना होने की वजह से सूख गया, ख़त्म हो गया, ये क्या है, आजमाइश है। तो बहरहाल वलनब्लुवन्नकुम, हम तुम्हें ज़रूर आजमाएंगे, हाँ, खौफ के ज़रिए, भूख के ज़रिए, माल में, जान में और फलों में कमी करके। अब देखिए, जब ये सारे हालात एक इंसान पर आ गए, इंसान चाहे मोमिन हो, चाहे काफिर हो, फरमाबरदार हो, नाफरमान हो, कैसा भी हो, किसी भी शोबे का हो, किसी भी गोशे का हो, कैसे भी, किसी भी जात का, किसी भी नस्ल का हो, जब ये सिचुएशन, ये हालात उस पर आते हैं, ये जो हालात अभी बताए गए हैं, तो इंसानों का दो गिरोह बन जाता है। कितना गिरोह बनता है, दो गिरोह, एक गिरोह का नाम है अल जाज़िउन, क्या नाम है, अलजाज़ी, और एक गिरोह का नाम है अस्साबिरून। आई बात समझ में, ये दो गिरोह बनाना चाहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन, अलजाज़ीउन और अस्साबिरून। अलजाज़ीउन किसे कहते हैं, जो ट्रैक से हट जाता है, ये नेमतें जो दे रखी थी, देखो खौफ के मुकाबले में क्या था, अमन था पहले ना, फिर खौफ से आजमाया, जुड़ के मुकाबले में था शिकम सहरी नेमतों का मिल जाना, ये था ना, उस पर शुक्रगुजारी थी कि नहीं थी, और माल था खूब वाफर मिकदार में माल था, क्या शुक्रगुजारी थी,
अच्छा ठीक है, उसके बाद अनफुस जानों, जानों की कमी करके। कितने खुश नसीब है वो लोग जिनके प्यार है उनके साथ मौजूद है, उनकी ज़िंदगी में है शुक्रगुजारी। और शुक्रगुजारी करता है मुझे अल्लाह ने बहुत, कितने माशाल्लाह वालिदैन मेरी ज़िंदगी में है, मेरे भाई बहन है, मेरे रिश्तेदार देखिए है, नेमतों पर ये नेमतें हैं, शुक्रगुजारी है इस पर। अब तीसरी चीज़ है समारात, फलों, फलों की कमी करें। तो पहले फल थे, वाह रिस्क जो है कितनी आसानी से पहुँच रहा है, एक दाना हम जब खाते एक निवाला, कितनी जद्दोजहद है इसके पीछे। हाँ इसीलिए अल्लाह ने हर निवाले पर जो है ये हुक्म दिया है कि क्या कहें, अल्हम्दुलिल्लाह कहें खाना खाने के बाद, अल्हम्दुलिल्लाह दुआ पढ़े, क्योंकि ये इंसान के बस की बात नहीं है एक निवाला अपने लिए इंतजाम कर सकता है। बस की बात इंसान सोच रहा सब मैं ही किया हूँ, नहीं। तो फरमाया दो गिरोह हो जाएंगे, अल्लाह ने उस गिरोह का जिक्र किया, अलजाजियों का जिक्र, वो कोई गिनती में नहीं है। क्या है वो गिनती में नहीं, किसका जिक्र किया आगे देखिए, वबशिरिस्साबिरीन। तो फिर खुशखबरी सुनाइए, अस्साबिरीन, किसको, सब्र करने वालों को खुशखबरी सुनाइए। हाँ जब अमन था शुक्रगुजारी थी खौफ आ गया तो भी सब्र है, हाँ जब शिकम सैर थे खाए पिए थे तब शुक्रगुजारी थी, अब भुखमरी हो गई है खूब भूख लगी है तब भी हम सब्र कर रहे हैं, माल बहुत था तब हम शुक्रगुजार थे और अब माल चला गया कम हो गया तब भी हम सब्र कर रहे हैं। किसी कोई अजीज हमारा हमारे पास मौजूद था, हमारा प्यारा हमारे साथ था, उठता बैठता था तब हम शुक्रगुजार थे, अब चला गया तो भी हम सब्र करेंगे, अमानत ही ले ली। उसके बाद फरमाया कौन से सब्र करने वाले, उसकी एक सिफत जिक्र की गई, एक सिफत जिक्र की, कौन से सब्र करने वाले लेकर जाइए, सब्र करने वालों की एक पहचान लेकर जाइए। फरमाया अल्लदीन इदा असाबतहुम मुसीबा, अल्लदीन इदा असाबतहुम मुसीबा, ऐसे सब्र करने वालों को गुड न्यूज दीजिए, खुशखबरी सुनाइए, अच्छी बात पहुंचाइए कि जब भी उनके पास कोई भी मुसीबत आ, मुसीबतुन कोई भी मुसीबत, कोई भी परेशानी, कोई भी तकलीफ, कोई भी रुकावट, जो कुछ अभी बयान की गई है इसमें से कुछ भी आ जाए जिसको मुसीबत समझ रहा है, अगर आ जाती है कालू, उनका पहला रिएक्शन, एक एक्शन होता है फिर रिएक्शन होता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से ये एक्शन हुआ है, आजमाइश की घड़ी आई है, अब रिएक्शन सबसे पहला क्या जाता है, कालू उनकी जबान से एक जुमला अदा होता है, वो जुमला क्या है, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही के हैं व इन्ना इलैहि राजिऊन, और हम लौट कर भी उसी की जानिब जाएंगे, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये कोई भी मुसीबत आएगी तो ये उसकी जबान से निकले, सबसे पहले जबान का इम्तिहान हो गया, क्या कहता है। अब कुछ लोग क्या कहते, हाय ये क्या हो गया, खबर मिली कि भाई आपका दुकान में आग लग गया, हाय ये क्या हो गया, मालूम पड़ा कि फना का इंतकाल हो गया, हाय ये क्या हो गया, ये ईमान की मुनाफी चीज, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, हकीकत में ये जबान से अदा होने वाला एक जुमला है और एक कलिमा है, लेकिन हकीकत ये है ये दिल से निकलने वाला एक अकीदा है, जो किसकी जबान से निकलेगा, अस्साबिरून सब्र करने वालों की जबान से अदा होगा। उसके बाद फरमाया उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, और यही वो लोग हैं जिन पर इनके परवरदिगार की जानिब से सलावात है व रहमतुन और रहमत है। अब ये इनकी अजमत को बयान किया जा रहा है, सब्र करने वालों की अजमत को बयान किया जा रहा है, इनकी अजमत क्या है, मकाम क्या है, इनका मर्तबा क्या है, सब्र करने वालों को अपना मकाम भी समझना चाहिए, क्या है मर्तबा, कहते हैं यही वो लोग हैं जिनकी ऊपर इनके रब की तरफ से सलावात है, सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा, रहमत और सलावात है। सलावात के बहुत सारे मानी अहले तफसीर ने बयान फरमाए हैं, मैं उसमें से एक प्यारा माना आपके सामने रख रहा हूँ, लेकर जाइए, क्या है वो माना, कहते हैं सलावातुम मिन रब्बिहिम का माना ये है
कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों का ज़िक्र मलए आला में उस मजलिस में जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी मजलिस लगाता है और मुकर्रब बड़े बड़े फरिश्ते मौजूद होते हैं, वहाँ पर ऐसे लोगों को याद करता है, उनका जिक्र करता है। इसीलिए अहले इल्म कहते हैं कि बहुत सारे इस दुनिया में ऐसे हैं जिनको जानता कोई नहीं, जिनको मानता कोई नहीं, जिनकी समाज में कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन रब्बुल आलमीन के यहाँ, आसमान वाले के यहाँ उसका बहुत मकाम हो रहा है। और इसी रूए ज़मीन पर कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको सब जानते हैं, जिनको सब मानते हैं, जिनका मकाम मर्तबा लोगों की ज़बानों पर है, लेकिन आसमान वाले के यहाँ उनका कोई मर्तबा नहीं है। उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम ना, प्यारा है, कितनी बड़ी अजमत है। उसके बाद फरमाया उलाइका हुमुल मुहतदून, यही लोग मुहतदून है। एक और टाइटल मिल गया, पहले साबिरुन, अब क्या हो गया मुहतदून, यही लोग हिदायत याफ्ता है, यही लोग हिदायत पर हैं। तो यह मालूम यह हुआ कि सब्र ही हिदायत है, सब्र ही शिकवा नहीं होगा, सब दिल में कोई मलाल नहीं होगा और अमली ज़िंदगी में कोई बिगाड़ नहीं होगा, ज़बान पर शिकवा नहीं होगा, दिल में कोई मलाल नहीं होगा, अमली ज़िंदगी में कोई बिगाड़ नहीं होगा। अरे क्या अल्लाह मदद नहीं कर रहा, क्या नमाज़ पढ़ने का, क्या रोज़े रखने का, जब देखो परेशानी लगी हुई है, कोई कारोबार सेट ही नहीं हो रहा है, कोई कारोबार सेट नहीं हो रहा है। ये नहीं, ये आजमाइश, क्या है ये आजमाइश। तो पहला मकसद समझ में आया, मुसीबतों का पहला मकसद क्या होता है, आजमाइश। हमेशा समझे कि आजमाइश की जिंदगी है, ये बगैर आजमाइश के कोई खाली नहीं होगा, आजमाइश आएगी। दूसरा मकसद क्या होता है, कितने बजे तक मुझे बोलना है, कोई बताए, सात बीस है, जज़ाकअल्लाह खैर। चलिए दूसरा मकसद पर आते हैं, ये तो एक मकसद हुआ, बहुत सारे मकासिद में से एक मकसद हुआ, दूसरा मकसद सब सुनिए, गौर से सुनिए। दूसरा मकसद हम कुरान की आयत तिलावत करते हैं, उसके बाद देखेंगे सूरह सजदा की 21 नंबर की आयत। पहले कौन सी आयत हमने जिक्र की थी, सूरह अल बकरा की, हाँ माशाल्लाह बारकल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اور ہم انسانوں کو مزہ ضرور چکھائیں گے اور ہم انہیں یعنی انسانوں کو ضرور مزہ چکھائیں گے ضرور چکھائیں گے اب دیکھیں ایسا نہیں کہا کہ ہم انسانوں کو چکھائیں گے نہیں کیا کہا हम जरूर चखाएंगे वो वाला नबलुवन्नकुम जरूर आजमाएंगे वाला नुदीकन्नहुम देखिए दोनों में वजन देखिए वाला नबलुवन्नकुम वाला नुदीकन्नहुम हम जरूर चखाएंगे मिनल अदाबिल अदना छोटी छोटी सजाएं छोटी छोटी सजाओं की का मजा चखाएंगे دون العذاب الاکبر بڑی سزا سے پہلے کیوں لعلہم یرجعون تاکہ لوٹ کر آ جائیں انسان لوٹ کر اپنے رب کی جانب آ جائیں معلوم یہ ہوا مصیبتوں کے آنے کا دوسرا مقصد تنبیہ ہے وارننگ ہے کیا ہوتی ہے وارننگ ہوتی ہے مصیبتیں کیا ہوتی ہے وارننگ ہوتی ہے الارم ہوتی ہے भाई हमको सुबह उठना है हमने क्या किया अलार्म लगाया आप देखिए अलार्म लगाते हैं लोग कैसे पाँच बजे उठना है कितने बजे पाँच बजे अलार्म कितने बजे लगाते हैं साढ़े चार बजे कितने बजे साढ़े चार बजे चार तीस का अलार्म है फिर दूसरा अलार्म कब है चार पैंतालीस का पौने पाँच का अलार्म है तीसरा अलार्म पाँच बजे क्यों डायरेक्ट पाँच बजे का अलार्म लगा लेना चाहिए क्यों भाई क्यों ऐसा करते हैं हाँ एक से नहीं खुली तो दूसरे से खुलेगी माशाल्लाह और दूसरे से नहीं खुली तो तीसरे से खुलेगी और इसलिए भी कि क्या होगा ये अलार्म से थोड़ा सा नींद टूटेगी दूसरे अलार्म से थोड़ी और टूटेगी तीसरे अलार्म पे हम बेदार हो जाएंगे
मुसीबतें भी इसी तरह से, छोटी छोटी मुसीबतें, छोटी छोटी सजाएं अल्लाह देता है बड़ी अजाब देने से पहले, ये वार्निंग होती है। इसको चाहे लोग अजाब समझे, इसको अल्लाह की रहमत भी समझ सकते, मोमिन रहमत समझता है। मेरी आंखें खुल गई, मैं तो कहाँ जा रहा था, दुनिया की मुसीबतें ठीक है लेकिन वो कल कयामत की मुसीबत। तो मिनल अजाबिल अदना दूनल अजाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। फजर की नमाज कितने लोग पढ़ते हैं जमात से, सूरह सजदा की तिलावत होती है उसमें यही तो बताया जाता है, वला नुदीकन्नहुम मिनल अजाबिल अदना दूनल अजाबिल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन। ये लअल्लहुम यरजिऊन कुरान हकीम में बहुत जगह आया हुआ है, लअल्लहुम यरजिऊन यहाँ भी आया कि लौट आए, लौटना है असल, बहुत आगे निकल गए जिंदगी में, वापस आइए, कहाँ जा रहे हैं। इसको मैं समझा दूँ एक वाक्य, तो छोटा सा वाक्य मैं जिक्र करूँ, सुनेंगे वाक्य, हाँ चलिए सुन लीजिए। अरबी अदब की किताब में एक वाक्य हमने पढ़ा, उसमें इसी आयत करीमा को समझाने की कोशिश की गई थी। क्या है वाक्य, वो गौर से सुनिए। किसी कबीले में एक बूढ़ा शख्स रहता था और उसके पास एक मुर्गा था, वो मुर्गा उसको बड़ा प्यारा था, बड़ा चहीता था। अब उसने क्या किया, उस मुर्गे से बड़ा उसे प्यार था, लेकिन हुआ क्या, उसका मुर्गा हो गया चोरी। गौर से सुनिएगा, मुर्गा क्या हो गया, चोरी हो गया। उसको बहुत अजीज था, बहुत प्यारा था, उसने क्या किया, अपने नौकरों को, अपने खादिमों को लगाया, मेरा मुर्गा जो है वापस लेकर आइए, ढूंढ कर लाइए कहाँ पर है, मालूम कीजिए क्या हुआ। नौकर और खादिम जो थे, इतने से मुर्गे के लिए हमको दौड़ाता है, हमको भगाता है, बहरहाल वो उसके हुक्म पर ढूंढे, इधर उधर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी, आए बोले मुर्गा मिला नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन वो बूढ़ा परेशान था, उसने क्या किया, नहीं मेरा मुर्गा मुझे मिलना चाहिए, मालूम तो मेरा मुर्गा कहाँ गया। उसने क्या किया, एक ऊँट ज़बह करवाया और पूरे कबीलों की दावत, कबीले की दावत कर दी, मुअज्जज़ मुअज्जज़ शख्सियात को, बड़ी बड़ी शख्सियतों को बुला लिया, खाना खा रहे, दावत हुई, खाना खाने के बाद बातचीत शुरू हुई। बूढ़े ने अपने मुर्गे का जिक्र छेड़ा कि हमारा मुर्गा जो है गायब हुआ, अब जो है इसको आप लोग ढूंढ के दीजिए हमें। बूढ़ा सोचता था कि ये मुअज्जज़ शख्सियात हैं, इनके मातहत बहुत सारे लोग हैं, कहीं ना कहीं तो मेरे मुर्गे का सुराग मिल जाएगा। तो लोगों ने उसकी बात पर तवज्जो नहीं दी और कहा कि ये एक मुर्गे के लिए इतना परेशान है, पर ऊँट ज़बह करके रखा है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, कुछ लोगों ने कहा कि हम आपके मुर्गे पर जो है कुछ करेंगे उसके लिए, और कुछ लोगों ने कहा कि ये पागल हो गया है, ठीक है। कुछ दिन गुजरा, उसी कबीले का एक शख्स गरीब आदमी था, उसकी बकरी चोरी हुई, बकरी गायब हुई। बात फैलते फैलते बूढ़े तक पहुंची कि कबीले से एक बकरी भी गायब हुई, तो उसने फिर दावत की लोगों की, फिर ऊँट ज़बह किए और जो है सबको बुलाया, सब आए, खाना वाना हुआ। उसने जो है इस बकरी का जिक्र छेड़ा कि बकरी एक गायब हुई है, आप लोग क्या कर रहे हैं, आप लोग ध्यान दीजिए बकरी। फिर अपने मुर्गे का भी जिक्र वहाँ रख दिया कि मेरा मुर्गा भी गायब हुआ और आप लोगों ने उस पर कोई तवज्जो नहीं, ठीक है। लोगों ने फिर वही खाया पिया और उसके बाद चलो इसकी बात वैसी है, वो ऐसी है। बहरहाल अगले कुछ दिनों के बाद क्या हुआ, एक और जो है आदमी की ऊँट गायब हो गया, ऊँट गायब हो गई। अब इस शेख को फिर पता चला, इस बूढ़े शख्स को, कि ऊँट गायब हो गई। फिर उसने जो है एक ऊँट ज़बह करवाए और उसके बाद सबकी दावत की, वही फिर जिक्र छोड़ा, मुर्गे का जिक्र भी आया, बकरी का भी जिक्र आया और फिर इस ऊँट का भी जिक्र आ गया, तीन दावतें, तीन ऊँट ज़बह हो गए शेख के। लोगों ने फिर, ये बूढ़ा जो है ये सटिया गया है या इसका दिमाग चल गया। बहरहाल ये बात थोड़ी दिन चली, उसके बाद क्या हुआ, एक दिन कबीले की एक नौजवान लड़की जो थी वो कुएं पर गई पानी लेने के लिए, और क्या हुआ, वहाँ से वो गायब हो गई, वापस नहीं आई। अब सब कबीले वाले को, जो कबीले के लोग थे, उनको पता चला कि अब तो नौबत यहाँ तक पहुँची है कि कबीले की इज्जत का सवाल आ गया है, लड़की गई है वापस नहीं आई है, तो इज्जत दाव पर लग गई है, इज्जत दाव पर लग गई। अब सब लोगों ने कोशिश ढूंढना शुरू की, कोशिश करना शुरू की। अब वो जो कैफियत अब बदल चुकी थी, सब लोगों ने ध्यान देना शुरू किया और क्या हुआ, ढूंढते ढूंढते मालूम हुआ कि कबीले से थोड़ी दूर पर जो पहाड़ है, पहाड़ के उस अंदर जो है कुछ डाकुओं ने बसेरा कर रखा है और वहीं से लड़की भी बरामद हो गई। लड़की क्या हो गई,
बरामद हो। फिर वहाँ पर तलाशी हुई तो मालूम हुआ कि वहाँ पर ऊँट के भी कुछ बाकियात नज़र आए, वहाँ बकरी के भी कुछ बाकी चीज़ें थी वो नज़र आई, और उसके मुर्गे की परवर भी थोड़े बहुत वहाँ नज़र आ गए। मालूम पड़ा सारी कार्रवाई यहीं हुई है। तो क्या हुआ, बूढ़े के पास लोग आए और उन्होंने कहा कि हमने आपकी बात पर तवज्जो नहीं दी थी। तो हकीकत ये थी कि बूढ़ा इस बात पर नहीं, बूढ़ा इस बात का इशारा दे रहा था कि ये छोटी छोटी मुसीबतें एक बड़ी मुसीबतों की का इशारा दे रही है। जरा समझने की बात ये है कि इस छोटी मुसीबत पर ध्यान दीजिए और लौट कर आइए, यानी अपनी रविश बदले और संजीदा हो जाइए। ये आयत करीमा وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ। छोटी छोटी मुसीबतें सजाएं दर हकीकत बड़ी सजा की आका इशारा देती है। इस पर ध्यान देने की, छोटी छोटी मुसीबतें हैं ना, तो ये तंबीह है, असल में ये तंबीह है, वार्निंग है। इसलिए इंसान को लौटने की फिक्र करनी चाहिए कि कहीं हम आगे तो नहीं निकल गए, हद से तो नहीं आगे बढ़ गए कि कहीं फिर वो बड़ी सजा और बड़ी मुसीबत ना आ जाए। ये है गुनाहों की, मुसीबतों के आने की दूसरी वजह। आखिरी वजह कहकर बात खत्म करेंगे। गुनाह मुसीबतें जो होती है गुनाहों की सजा, क्या होती है, सजा होती है। आइए आयत पढ़ लेते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह शूरा की आयत नंबर 30, पहली थी सूरह अल बकरा की 3 आयतें थी, दूसरे सूरह सजदा की 21 नंबर की आयत थी, और तीसरी अशूरा सूरह अशूरा की आयत नंबर 30 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन, जो कुछ भी तुम्हें मुसीबत पहुंचती है, तकलीफ पहुंचती है, फबिमा कसबत अईदीकुम, ये तुम्हारे हाथों की कमाई। कुरान हकीम की इस ताबीर पर गौर कीजिए, सुभान अल्लाह, तुम्हारे हाथों की कमाई है। क्योंकि गुनाह या कोई भी अमल होता है उसमें बुनियादी किरदार कौन अदा करता है, इंसान का हाथ अदा करता है। कोई भी काम बगैर हाथ के नहीं होता, उसमें कहीं ना कहीं इसका इन्वॉल्व जरूर होता है ज्यादातर। फबिमा कसबत अईदीकुम, तुम्हारे अपने हाथों की कमाई की बुनियाद पर यह मुसीबतें तुम्हें पहुंचती है, यानी गुनाहों की सजा होती है। वयाफू अन कथीर, लेकिन मेरे रब की शान यह है कि बहुत सारी चीजों को वो माफ कर देता है। पूरी चीजों पर तो पकड़ नहीं होती है, ये छोटी छोटी चीजों पर पकड़ हो जाती है, और सब पे पकड़ करने लग जाए तो इस रूए जमीन पर कोई इंसान बाकी ना बचे। तो मेरे रब की शान है, मेरे रब की रहमानियत और रहीमियत की झलक है ये। वयाफू अन कथीर, फबिमा कैसे बताइए, तुम हाथों ही कहा। पहले गुनाह किसी अलग अंदाज में होते थे, क्राइम, अभी क्राइम और टक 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 से होते, ये भी हाथ ही यूज हो रहा है। हाँ, जो लोग ऐसा करते हैं उन्हें ध्यान देना चाहिए। फबिमा कसबत अईदीकुम, तुम्हारे हाथों का नतीजा, बहुत सारी मुसीबतें इसकी वजह से झेल लिया है, डाल लिया अपने ऊपर। और आगे एक आयत है फकुल्लन अखदना बिदंबिही, हर किसी को हमने पकड़ लिया उसके उनके उसके गुनाह की पादाश में। सूरह अल अनकबूत की आयत है فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, इन हलाक होने वालों में, पकड़ा गिरफ्तार होने वालों में कुछ ऐसे थे जिन पर हमने जो है आंधी तेज हवा भेज कर उन्हें बर्बाद किया। وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتُ السَّيِّئَةُ, कुछ ऐसे थे जिन्हें हमने चीख चीख का अजाब दिया, चीख से ही वो खत्म हो गए। وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, कुछ ऐसे थे जिन्हें हमने जमीन में धसा दिया। وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, कुछ ऐसे थे जिन्हें हमने समंदर में गर्क कर दिया, पानी में डुबा दिया। وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ, कोई ये ना सोचे कि इनके रब ने इनके साथ जुल्म किया है, अल्लाह की तो शान ही नहीं है वो किसी के साथ जुल्म कर सके। किसी इंसान के जहन में ये अकीदा ये फिक्र पैदा हो गई, मुसीबत मुझ पर ही क्यों आती है, मैं ही क्यों परेशान रहता हूँ, मेरा ही कारोबार क्यों नहीं चलता, मैं ही हमेशा तकलीफ में क्यों हूँ, मैं ही हमेशा बीमार क्यों रहता हूँ, मेरे साथ ये क्यों प्रॉब्लम है, मैं क्यों हमेशा नाकाम रहता हूँ। वमा कान अल्लाह लियज़लिमा, रब की शान ही नहीं है किसी का जुल्म कर किसी के साथ जुल्म करे। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, ये जितने तबाह होने वाली कौमों का जिक्र हमने किया है, वमा कानू अनफुसहुम यज़लिमून, ये खुद अपने आप पर जुल्म किया करते हैं। अल्लाह की नाफरमानी करना कायनात का सबसे बड़ा जुल्म, अल्लाह की तौहीद के पर हमला कर देना कायनात का सबसे बड़ा जुल्म है। वलाकिन कानु अनफुसहुम यज़लिमून, तीन बातें याद रखिए। नंबर एक, मुसीबतें आजमाइश के लिए। दूसरी बात याद रखिए, मुसीबतें वार्निंग होती है। तीसरी बात याद रखें, मुसीबत गुनाहों की सजा होती है। अब इन तीन बातों में वो तीन बात मिला ले, छह बात यहां से याद करके। नंबर एक,
यहाँ से उठने के बाद क्या ध्यान देंगे? जज्बे अमल, नंबर दो मिकदारे अमल, नंबर तीन मेयारे अमल। ठीक है, अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बुल आलमीन जो बातें यहाँ पे कही गई, रब्बुल आलमीन तेरी तौफीक तेरी नुसरत तेरी ताईद से है, रब्बुल आलमीन से कबूल फरमा ले। इसमें कोई गलती हो गई रब्बुल आलमीन तो माफ़ फरमा दे, दरगुजर फरमा दे। रब्बुल आलमीन तमाम बातों को याद रखने की तौफीक इनायत फरमा, रब्बुल आलमीन तमाम बातों पर गौर करने की तौफीक इनायत फरमा और इन तमाम बातों के मुताबिक अमल करने की तौफीक इनायत फरमा और दूसरों तक पहुँचाने की भी तौफीक इनायत फरमा। आमीन। तकबल या रब्बुल आलमीन। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।